तो गाइस फिर से स्वागत एक नए वीडियो में। देखिए कितना तेज हवा चल रहा है। हम जो फोन पकड़े हाथ में ना उसको भी हवा में लहर रहा है। और आसमान देखिए तो कितना मस्त काले काले घने घने बादल के साथ बारिश स्टार्ट हो गया। अरे भागो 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 भागो, बारिश स्टार्ट हो चुका हवा के साथ। अरे अरे यार खतरनाक यार, कितना तेज हवा होता है। अरे भाई उड़ा के ले जाएगा। देखो पेड़, पीपल का पेड़ देखो, ऐसे ऐसे लग रहा है जैसे अभी टूट जाएगा। अरे बाल्टी बाल्टी बाल्टी, अरे बाल्टी हवा में उड़ रहा है। अरे भाई बाल्टी हवा में उड़ रहा है भाई। अरे बाल्टी भाई, अरे लगता है सारे सामान गिर जाएगा। हवा के साथ बारिश चला, खाने का काले काले एकदम बादल के साथ मजा आ गया। सावन के महीना चल रहा है, आज निकलेंगे कांवड़ यात्रा और इनके लिए एकदम बहुत मस्त मौसम है। नागेन्द्रहाराय त्रिलोचनाय भस्माङ्गरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय।